ऐसे तमाम दोस्त अहबाब जिनको गर्मी में बहुत ज़्यादा नज़ले की शिकायत रहती हो, या गला ख़राब हो जाता हो, या खांसी का मसला बनता हो, तो ऐसे लोग करशी दवाखाना का तिर्याकी नज़ला इस्तेमाल करें। ये आपको अपने करीबी दवाखाना से बआसानी मिल जाएगा। छोटे बच्चों के लिए आधा चाय वाला चम्मच और बड़ों के लिए एक चाय वाला चम्मच रोज़ाना एक बार इसका इस्तेमाल करें। चंद अरसा के इस्तेमाल से, चंद दिन के इस्तेमाल से आपका गर्मी वाला जो नज़ला है, खांसी का मसला है, या गले की खराश है, वो इंशाल्लाह बिल्कुल ठीक हो जाएगी।